दिल्ली के वजीरपुर इंडस्ट्रियल एरिया में रेलवे लाइन के पास अतिक्रमण के खिलाफ प्रशासन ने कार्रवाई की है। रेलवे लाइन के पास बुलडोजर ने कई अवैध कंस्ट्रक्शन को ढहा दिया, जिससे अफरा तफरी मच गई। स्थानीय लोगों के विरोध को देखते हुए प्रशासन ने स्पेशल पुलिस बल तैनात किए थे। लोगों का कहना है कि बगैर कोई नोटिस के प्रशासन ने उनके आशियाने को उजाड़ दिया। आपका आरोप है कि बीजेपी की सरकार गरीबों की छत छीन रही है, रोजगार तबाह कर रही है।